गाइस आप इस वीडियो में देख सकते हो कि एक शख्स बंदर को कैसे चिढ़ाने की कोशिश कर रहा था। तभी उस बंदर ने उसको ठान लिया कि उसको मजा चकाना है। तभी उसे बंदर ने उसका शर्ट पकड़कर उसको अंदर खींचने का प्रयास किया और उसी वक्त एक शख्स आकर उसको बचाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी भी बंदर ने उसको भी धक्का देने का प्रयास किया। जब वो शख्स उस शख्स को बाहर खींचने की प्रयास कर रहा था, तभी बंदर ने उसका पैर पकड़ लिया और अंदर खींचने का प्रयास कर रहा था। गाइस हमें इस वीडियो से ये पता चलता है कि किसी भी एनिमल की भावनाओं से या उसके शरीर से उसको चिढ़ाना नहीं चाहिए। गाइस आपको इसके बारे में क्या